नमस्कार दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे बेनाड्रिल सिरप एंड बेनाड्रिल डीआर सिरप। ये है बेनाड्रिल कफ सिरप जो सर्दी खांसी के लिए यूज होता है, गले में खराश हो तो उसके लिए यूज होता है और वेट कफ के लिए यूज होता है। ठीक है, प्रोडक्टिव कफ के लिए यूज होता है बेनाड्रिल कफ सिरप। और दूसरा है वो है बेनाड्रिल डीआर सिरप। ये बेनाड्रिल डीआर बहुत ज्यादा तेज खांसी आ रही है या फिर ड्राई कफ है तो उसे ट्रीट करने के लिए यूज होता है बेनाड्रिल डीआर सिरप। ठीक है, तो ये दोनों सिरप का यूज क्या है, उसका उसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट यानी कि दवाइयाँ डाली गई है, वो किस तरह से काम करती है, इसका साइड इफेक्ट क्या क्या है और उसका डोज किस तरह से लेना है, ये हम जानते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम बेनाड्रिल कफ सिरप देखें तो ये जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी बनाता है, जो कि एक इंटरनेशनल कंपनी है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की प्रोडक्ट्स बनाता है। तो ये बेनाड्रिल कफ सिरप है वो जॉनसन एंड जॉनसन की है। इसकी प्राइस की बात करें तो ये 150 ml के यहाँ पे आप देख सकते हैं 99 रुपीज है बेनाड्रिल कफ सिरप का। ठीक है, अब इसमें दवाइयों की बात करें तो इसमें मेन 3 इंग्रेडिएंट डाले गए हैं, डाइफिनहाइड्रेमाइन, दूसरा है अमोनियम क्लोराइड और तीसरा है सोडियम साइट्रेट। ठीक है, तो ये डाइफिनहाइड्रेमाइन है वो एक बेसिकली एंटी एलर्जिक ड्रग है जो हमारे नाक में से पानी निकल रहा है या फिर आंखों में से पानी निकल रहा है या फिर बहुत ज्यादा छींके आ रही है एलर्जी की वजह से, तो उस सिम्टम्स को ये रिलीव करता है, इसमें यूज होता है। ठीक है, और दूसरा है एमोनियम क्लोराइड। तो एमोनियम क्लोराइड बेसिकली एक एक्सपेक्टोरेंट है, वो क्या करता है, जो हमारे कफ होते हैं, म्यूकस जिसे कहते हैं, इंग्लिश में म्यूकस कहते हैं, उसको जो विस्कोसिटी होती है वो कम कर देता है, यानी कि उसकी थिकनेस होती है जो कफ की, उसको कम कर देता है, उसे पानी जैसा बना देता है। तो उसकी वजह से वो हमारे नाक के जरिए एयरवेज से बाहर निकलने में आसानी रहती है। तो उसकी वजह से हमारे जो कफ गले में फंसे हुए हैं, वो हमारे जो फेफड़ों में कफ फंसे हुए हैं उसे बाहर निकालता है, पानी जैसा बना देता है। ठीक है, और उसके बाद है सोडियम साइट्रेट। तो सोडियम साइट्रेट एक म्यूकोलाइटिक एजेंट है, यानी कि ये जो म्यूकस होते हैं, जो कफ होते हैं, उसको वो ब्रेक डाउन कर देता है, उसे तोड़ देता है, उसकी थिकनेस वो कम कर देता है। उसकी वजह से आसानी से कफ नाक के जरिए बाहर निकल जाते हैं। ये दोनों एजेंट इस तरह से काम करते हैं। ठीक है, तो ये बेसिकली बेनाड्रिल सिरप वेट कफ के यानी कि प्रोडक्टिव कफ के लिए यूज होता है, जिनको बहुत ही कफ ज्यादा हो गया है, गले में खराश हो रही है, ठीक है, या फिर एलर्जिक सिम्टम से नाक में से पानी निकल रहा है, आंखों में से पानी निकल रहा है, छींके आ रही है, तो इसे ट्रीट करने में यूज होता है। ठीक है, इसके डोज की बात करें तो बड़े जो एडल्ट है 12 साल के ऊपर का, उसको 10 ml तीनों टाइम, सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम लेना है। और जो 6 साल के बच्चे हैं, 6 से 12 साल के, उसको 5 ml 3 टाइम्स इन अ डे खाने के बाद इसे यूज करना है। ठीक है, अब हम बेनाड्रिल डीआर सिरप की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें एक ही दवाई है, वो है डेक्स्ट्रोमिथोर्फान। इसका जो डीआर नेम है, डी मींस डेक्स्ट्रोमिथोर्फान। तो वो एक बेसिकली जो ड्राई कफ है यानी कि सूखी खांसी जिन लोगों को बहुत ज्यादा आ रही है, कंटिन्यूअस खांसी कई लोगों को आती है, कफ नहीं निकलता है लेकिन फिर भी खांसी आ रही है, ठीक है, बंद ही नहीं होती, उसके लिए यूज होता है डेक्स्ट्रोमिथोर्फान। और इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं कि डेक्स्ट्रोमिथोर्फान है वो 15 मिलीग्राम 15 मिलीग्राम डाला गया है। जनरली सिरप में 10 मिलीग्राम होता है, तो इसमें 5 मिलीग्राम ज्यादा है, तो ये बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है सूखी खांसी के लिए। ठीक है, तो ये किस तरह से काम करता है, डेक्स्ट्रोमिथोर्फान बेसिकली एक कफ सप्रेशेंट है। हमारा दिमाग होता है, उसमें एक कफ सेंटर रहता है, उसी के जरिए हम वहां से जो ब्रेन से मैसेज मिलता है उस वहीं से कफ प्रोड्यूस होते हैं। तो ये जो डेक्स्ट्रोमिथोर्फान है वो कफ सेंटर को सप्रेस कर देता है, उसे दबा देता है, हमारे ब्रेन के अंदर जो कफ सेंटर है उसे दबा देता है। तो उसकी वजह से कफ बढ़ नहीं पाते, कफ का प्रोडक्शन होता है वो स्टॉप हो जाता है। ठीक है, तो हमें कफ की वजह से खांसी आ रही है, ड्राई कफ की वजह से, तो वो बंद हो जाएगी क्योंकि कफ का प्रोडक्शन स्टॉप हो जाएगा ऑटोमेटिकली डेक्स्ट्रोमिथोर्फान के जरिए। ठीक है, तो ये सूखी खांसी में यूज होता है। उसके बाद सोर थ्रोट यानी कि गले में खराश में भी यूज होता है। और आप यहाँ पे देखें तो ये एक अल्कोहल फ्री है। ठीक है,
यहाँ पे अल्कोहल फ्री एंड शुगर फ्री ऐसा लिखा गया है, यानी कि इसमें शुगर भी नहीं। तो जो डायबिटिक के पेशेंट है वो लोग भी बेनाड्रिल डीआर सिरप यूज कर सकते हैं, ठीक है। और इसकी जो फ्लेवर है वो मेंथोल लेमन फ्लेवर में अवेलेबल है डीआर। तो और इसकी प्राइस की बात करें तो ये 100 ml 100 ml की प्राइस है 93 रुपीज बेनाड्रिल डीआर कफ सिरप, ठीक है। तो ये सूखी खांसी जिन लोगों को आ रही है उसके लिए फायदेकारक है। इसके डोज भी सेम बेनाड्रिल की तरह ही है। 12 साल से ऊपर हो उन लोगों को 10 ml तीनों टाइम सुबह दोपहर शाम लेना है, और 6 से 12 साल के बच्चे को 5 ml थ्राइस इन अ डे तीनों टाइम लेना है, ठीक है। तो दोस्तों ये, और इसकी हम साइड इफेक्ट की बात करें तो जो बेनाड्रिल सिरप है उसमें जो कंटेंट है डाइफिनहाइड्रामाइन एंटी एलर्जिक है, तो उसकी वजह से हमें डिजीनेस होती है, यानी कि चक्कर आता है, या फिर स्लीपनेस नींद ज्यादा आती है, ठीक है, या फिर पेट में कोई स्टोमक में पेन हो सकता है। तो जो इसकी वजह से नींद ज्यादा आती है बेनाड्रिल सिरप की वजह से, तो इसके पीने के बाद आपको 5 से 6 घंटे तक कोई हेवी मशीनरी ऑपरेट नहीं करनी है, या फिर आपको 5 से 6 घंटे तक ड्राइव नहीं करना है, क्योंकि उसमें फोकस की जरूरत रहती है और आपको बेनाड्रिल सिरप की वजह से नींद आ सकती है, तो एक्सीडेंट होने के चांस रहते हैं। इसीलिए आपको ये सिरप लेने के बाद आराम करना है और हेवी मशीनरी ऑपरेट नहीं करना ड्राइविंग में, ठीक है। तो दोस्तों ये थी जानकारी बेनाड्रिल सिरप एंड बेनाड्रिल डीआर सिरप यूजेस, साइड इफेक्ट, डोसेस एंड प्राइसेस। अगर आपको ये अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब। जय हिंद।